इसको आइडल रनिंग हाँ, कहते हैं। ये एक नई इनोवेशन दूंगा मैं। वीडियो करना है तो आपने कोई कसर छोड़नी नहीं है, इसको बिल्कुल नीट नहीं करना है। देखना आप कितना इस देखने वाली ये वाली थी जो नजर ही नहीं आ रही थी। हाँ, ये कर रहे होते हैं फ्लो, ये बता रहे होते हैं कि देखिए नॉकिंग का सबसे बड़ा मसला जो है वो ये फ्यूल फिल्टर होता है। और ये देखें जी, ये देखिए बिल्कुल ब्लॉक पड़ा हुआ है आपका जी आर लाइन। अब ये चीज़ तो इलेक्ट्रिक में नहीं आएगी जब तक इसको आप साफ़ नहीं करेंगे। तो मसाला आग से साफ़ हो के सारा काम निकल के वो ट्रे में चला जाएगा। जैसे ही क्लीन हो जाएगा तो मैं आपको दिखाऊंगा ये इस तरह की वीडियो बनाए। फिर हमने इस गाड़ी की वीडियो स्टार्ट की है। बस आप लगा ठीक है, ये लगे में एनजीके के आप देखें नंबर मैंने आप दिखाया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। आज की जो वीडियो है वो है टोयोटा विड्स 2013 मॉडल है। गाड़ी की बहुत ज़्यादा नॉकिंग कर रही है, पिक बहुत कम है, 1000 सीसी गाड़ी है, इंतहा की नॉकिंग कर रही है। और गाड़ी के अंदर पिक का नामो निशान नहीं है। और गाड़ी में कहते हैं सब की बनाते हैं वीडियो, हमारी वीडियो भी गाड़ी की बनाए। तो देखें वीडियो, इसमें क्या फॉल्ट है और किस वजह से इसकी पिक नहीं है। तो वीडियो देने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको अच्छी वीडियो मिलती रहे। तो देखें वीडियो शुरू करते हैं गाड़ी का काम। पहले आपको दिखाते हैं कि गाड़ी चली हुई कितनी है और कितने किलोमीटर से चली हुई है। गाड़ी चली हुई है 92,000 किलोमीटर। तो काम शुरू करते हैं और देखते हैं इसमें क्या इशू आ रहा है। तो सबसे पहले हमने जो खोले हैं इसकी वो हमने खोल लिया, ऑक्सीजन सेंसर भी खोल लिया है, स्पार्क प्लग भी खोल लिए हैं। स्पार्क प्लग हमने जैसे खोले हैं तो ये बिल्कुल ठीक है, मगर इसके ओरिजिनल नहीं है। स्पार्क प्लग जो है ये बिल्कुल ठीक हमने खोले थे, आगे से बहुत गंदे थे, हालत इनकी अच्छी नहीं थी। जब हमने इसका को सफाई कर ली तो गाड़ी वाले कहते हैं यार हमारी गाड़ी की वीडियो बनाए। फिर हमने इसकी गाड़ी की वीडियो स्टार्ट की है। स्पार्क प्लग बिल्कुल ठीक है। ये लगे हुए एनजीके के आप देखें नंबर मैंने आप दिखाया सारा आपको। ये एनजीके के लगे हुए हैं रेडियम, इसके अंदर ये नहीं आते, ये आते हैं आपके होंडा फिट के अंदर, ये आते हैं होंडा फिट के अंदर। और आप ये देखें कैटेटर की क्या पोजीशन है और इनटेक भी इसका बिल्कुल बंद है। और एनजी इसकी जो इग्निशन कॉइल है ये तीनों की तीनों ठीक हैं। और ये इसका ऑक्सीजन सेंसर है, ये बिल्कुल चौक है, ब्लॉक है। इसको हम साफ़ कर लेंगे। और ये थ्रॉटल बॉडी इसकी, ये भी इतनी गंदी नहीं है, ना होने के बराबर है या ये साफ़। और ये है इसका फ्यूल पंप मुकम्मल, इसी के अंदर मोटर लगी हुई है और इसी के अंदर एमिशन सिस्टम है इसका। और इसी के अंदर इसका ये लगा हुआ है फ्यूल फिल्टर। ये चौक है, फ्यूल फिल्टर बिल्कुल चौक है। इसको हम चेक कर लेते हैं और आपको बताना है मैंने आपके कि इसके अंदर स्पार्क प्लग ओरिजिनल कौन से आते हैं, पहले ही मैंने बताया हुआ है। आप चेक कर लेते हैं इसका फ्यूल फिल्टर। ये सिर्फ इसका यही होता है फ्यूल फिल्टर, बस। इसके अलावा इस विड्स के अंदर इसके अलावा कोई फ्यूल फिल्टर नहीं होता, लिहाजा इसका साफ़ होना बहुत ज़रूरी है। ये देखिए अभी मैंने इसको दबाया, कोई कार्बन नहीं आया। अब हम इसमें डालेंगे पेट्रोल, पेट्रोल से हम इसको गीला करेंगे, सही तर करेंगे इसको, फिर हम इसके अंदर से कार्बन निकालेंगे। क्योंकि सिर्फ और सिर्फ ये इसका फ्यूल फिल्टर है, इसको साफ़ होना बहुत ज़रूरी है, वरना आप जो मर्ज़ी कर लें गाड़ी आपकी सेट नहीं होगी। क्योंकि फ्यूल का प्रेशर कभी ज़्यादा होगा कभी कम हो जाएगा और गाड़ी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं देगी और इश्यूज आते हैं। देखिए नॉकिंग का सबसे बड़ा मसला जो है वो ये फ्यूल फिल्टर होता है। ये आप देख रहे हैं ये बिल्कुल चौक है, इसकी हालत देखिए आपने, ये बिल्कुल चौक हुआ हुआ है। गाड़ी वाले जो हैं वो इसका गियर ऑयल भी लेके आए हुए हैं, ये मुकम्मल इन्होंने पैक किया हुआ है इसको, ये भी ले आए हैं। ये CVT TC इसमें आएगा, गाड़ी वाले ले आए हैं। ये हम इसका गियर ऑयल भी हम चेंज करेंगे। और ये देखिए इसके ऊपर लिखा हुआ है CVT TC, इसमें डलेगा। और ये है इसका एयर इनटेक, ये चौक है, ये हम धो लेंगे, साफ़ कर लेंगे। ये चीज़ें तो हम क्लीन कर लेते हैं, ये चीज़ें तो हम लोग कर लेते हैं क्लीन सारी की सारी। और सबसे जो मेन चीज़ है इसका EGR है 1KR का, ये देख रहे हैं बिल्कुल ब्लॉक है। ये बहुत सारी वीडियो में मैंने दिखाया हुआ है। EGR भी अगर सही नहीं है तो तभी ये इसका आ गया TC और ये आ गई सिलिकॉन और ये आ गया इसका सबमिशन सम का जैन। ये हम नहीं लगाते, ये अक्सर लीक आ जाता है, हम लोग लगाते हैं सिलिकॉन। और ये देखें जी, ये देखें बिल्कुल ब्लॉक पड़ा हुआ है आपका EGR लाइन। अब ये चीज़ तो इलेक्ट्रिक में नहीं आएगी जब तक इसको आप साफ़ नहीं करेंगे तो मसाल नहीं होगा। कल हमारे पास गाड़ी आई है टोयोटा पासो,
उसका एग्जॉस्ट के साथ जो EGR लेने वाला पाइप होता है, मैं आपको दिखाता हूँ, वो ही टूटा हुआ था और वो कैट का एरर भी दे रही थी और गाड़ी नॉकिंग भी कर रही थी और पिक भी गाड़ी ठीक नहीं थी। इन 1KR के इंजन के अंदर जो 500 के अंदर है, विड्स के अंदर है, इनका EGR सही होना बहुत ज़रूरी है। जब तक आप फ्यूल फिल्टर से इस तरह साफ पेट्रोल निकला ना आए तब तक उसको साफ़ करते रहें। ये माशाल्लाह जो इसका स्टेनर है बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो गया है, फ्यूल पे हमारा तैयार है। इसको हम फिट कर लेंगे, फिर हम इसका प्रेशर टेस्ट कर लेंगे। फ्यूल इंजेक्टर इसके और ऑक्सीजन सेंसर इसका 1 वो लगा हुआ है अल्ट्रासोनिक के लिए, अभी 2 हमने खोलना है। और ये आ गया जी कैटलाइटिक के बटन क्लीनर, क्योंकि कैटलाइटिक इसका बिल्कुल चौक है, बिल्कुल बंद है। मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह का चौक है। ये आप देख रहे हैं आप, बिल्कुल इसका कैट इस तरह चौक है, इसलिए हम इसको कैट वाई लिक्विड के साथ पहले इसको हम बिल्कुल एक एक सुराख में कैट वाई लिक्विड हम डालेंगे, ताकि वो फिर उसको छोड़ देंगे कुछ देर के लिए। फिर एक एक सुराख से साफ़ हो के सारा काम निकल के वो ट्रे में चला जाएगा। जैसे ही क्लीन हो जाएगा तो मैं आपको दिखाऊंगा ये इस तरह का क्लीन हुआ है। अभी हो रहा है साफ़ ये, और ये माशाल्लाह जो इसका इनटेक है मुकम्मल माशाल्लाह हो गया साफ़, सब चीज़ें ओके हो गई इसकी। देखने आप पहले क्या हालत थी, अब इसकी क्या हालत है। और जो इसका थर्ड बॉडी है EGR देखने आप माशाल्लाह नया हो गया है, और जो इसकी EGR लाइन है और थर्ड बॉडी माशाल्लाह पहले भी साफ़ थी, ये मज़ीद साफ़ हो गई है माशाल्लाह। और जो इसकी EGR लाइन है ये बिल्कुल साफ़ हो गई है, बिल्कुल बिल्कुल ये ब्लॉक थी, इसका साफ़ करना बहुत ज़रूरी है। इस पर मैं ख़ास इसको चेक करता हूँ, अगर ज़रा सा भी इसके अंदर मसला हो तो मैं इसको इग्नोर नहीं करता, इसको लाजमी मैं चेक करता हूँ। और ये माशाल्लाह आप देख रहे हैं ऊपर से हम डाल रहे हैं पानी और नीचे सारा कार्बन इसका निकल रहा है कैटलाइटिक का, और सारा का सारा जो कार्बन है वो सारा का सारा ट्रे में जा रहा है, क्योंकि वो एग्जॉस्ट के अंदर नहीं जा रहा कार्बन जो है। देख रहे हैं आप सारे कार्बन भरी हुई है ट्रे। अभी आप देख लेंगे कैटलाइटिक इसकी क्या पोजीशन है। देखिए अभी ये मैं ज़रा कैमरा करता हूँ जूम, फिर आपको दिखाता हूँ। ये आप देख रहे हैं माशाल्लाह, ये माशाल्लाह एक एक सुराख खुल गया है। मैं आपको ज़रा सही दिखाता हूँ। अभी आप देख रहे हैं ये माशाल्लाह एक एक सुराख जो इसका है बिल्कुल साफ़ हो गया है, नीट एंड क्लीन हो गया है। अब हम इसका ऑक्सीजन से लगा देंगे, उसकी फिटिंग कर देंगे। अगर कर देते हैं साफ हो गए, असल तरीका ये उससे निकालते हैं है ना, ये बंद है। हाँ बंद है, ये बंद है ये। हाँ, तो गाड़ी में अगर एक सुराख भी है ना खुला हुआ तो वो चल रहा होता है। ओहो, आपकी वीडियोस हैं, मैं उसके लिए ये वाली चीज़ देख रहा था। असल चीज़ देखने वाली ये वाली थी जो नज़र ही नहीं आ रही थी। हाँ, ये कह रहे होते हैं ना फ्लो, ये बता रहे होते हैं कि कितने मिलीमीटर एक ने दिया। अच्छा, MM। तो दोबारा ऑन नाप भी करेंगे। आए थे ना, हाँ जी, नाप भी आया था यहाँ के, एक से कम आया जाता है। हाँ जी, थोड़ा सा एक्सीलेटर बस सेट कर दे यार, बस तुम लेकिन फिर मैं आता हूँ दोबारा। ठीक हो गया। कि आपके पास आऊँगा फिर टाइम लेके। अभी आपको एक बात चलेगा, इसमें कितना फ्यूल आ रहा है, इसमें कितना देखिए, सब बराबर दे रहे हैं अभी। बिल्कुल बिल्कुल, माशाल्लाह आपका शाबाश बनती है जी। ये आप जो है ना ये बिल्कुल लेवल के ऊपर है ना। बात बनती था अभी आप ही काम कर रहे हैं, सर मंसिरा जाएगा। अब मंसिरा से ये मंसिरा से काम करने के लिए हो गया क्या था। मैं 2-3 मिनट में गया वहाँ पर जो सही है, यूनिवर्सिटी है, फिट बैठ गया है? बिल्कुल उसके साथ मेरे दोस्त का घर है, मेरा क्लास वाला था अहमदाबाद में। एयरफोर्स एजुकेशन से। ये अपना 1500 RPM के ऊपर है, अच्छा, 1500 RPM के ऊपर ये स्प्रे कर रहा है। जैसे इंजन का 1500 RPM होता है उस पर इतना स्प्रे कर रहा है। अभी इसी को मैं अगर ले आऊँ 700 RPM जो आपकी गाड़ी का आइडियल है, स्लो रनिंग जो है इसकी। उसका भी आपको हमने बताया कि कितना मैंने एक्चुअली पहली मरतबा देखे, मैं पिछले 20 साल से गाड़ी नहीं चला रहा सारे करते भाई मेरे हैं, तभी यार पाकिस्तानी ने तेज ही हो सकते जी। वहाँ पे तो आपको पता है ना, दुबई में बिल्कुल एक्यूरेट मांगते हैं, वो तो बिल्कुल मांगते हैं। ये 700 RPM है। अभी क्या आ रहा है देख रहे हैं आप, ये कम ये आ रहा है। हाँ ये हूँ। हल्का से शॉवर कर रहे हैं। ये गाड़ी खड़ी है। ये इसको आइडल रनिंग हाँ। कहते हैं। ये एक नई इनोवेशन दूंगा मैं वीडियो में इसमें। सही सही। हाँ देख, ये देख के रुकता है, अब आ रहा है, अब रुकिए, ये अच्छा, जेट यही होते हैं। हाँ जी, इसमें जेट नहीं होता, ये होते जेट होते हैं। हैं जेट होते हैं आपके कार्बोरेटर के अंदर।
अच्छा, वो तो शादी और गाड़ी EFI क्या है, इलेक्ट्रिक फ्यूल इंजेक्शन, इंजेक्शन। ये EFI है। मैं काफ़ी सारी आपकी वीडियोस देखी, तो मैं कहता यार ये इस चीज़ से क्या पता चलेगा, वो इस चीज़ से पता नहीं चलता, वो यहाँ से स्प्रे हो रहा है। माशाल्लाह फ्यूल इंजेक्टर माशाल्लाह मान लो कि हैं, गाड़ी वाले मेरे से पूरी डिटेल पूछ रहे थे और मैं उनको बता रहा था। अगर मेरी डिटेल आपको अच्छी लगी है तो कमेंट्स पे लाजमी आप बताएं। गाड़ी को खड़े हुए 2.5-3 घंटे हो गए हैं, गाड़ी ठंडी होगी। अब हम इसका ट्रांसमिशन नट खोल रहे हैं और ट्रांसमिशन ऑयल इसका हम निकाल रहे हैं। जब भी आपने इसका ऑयल चेंज करना है तो आपने गाड़ी को 2.5-3 घंटे खड़ा रखना है, ठंडा होने देना है, फिर आपने इसका ट्रांसमिशन ऑयल निकालना है। ये आप देख रहे हैं इसका जो ट्रांसमिशन ऑयल है बहुत गंदा है, अच्छा खासा गंदा है। अब हम इसका सम खोलेंगे और सम खोलने के बाद जो है इसका सारा ऑयल बाहर निकालेंगे। अब हम इसका जो लेवल है उसको बाहर निकाल रहे हैं। जैसे लेवल निकाला है फिर भी ऑयल कम ही निकला है इसका। ये देखिए आप इसका सम बाहर निकल आया है और मैग्नेट और इसका जो है सम बिल्कुल कार्बन से भरा हुआ है, बहुत ज़्यादा गंदा है इसका जो है सम और ट्रांसमिशन ऑयल। ट्रांसमिशन ऑयल को डिले मत किया करें, 80,000 किलोमीटर के बाद लाजमी चेंज कर लिया करें। ये 12,000 किलोमीटर एक्स्ट्रा चला हुआ है। और ये देखिए इसका ट्रांसमिशन फिल्टर, ये बिल्कुल कार्बन से भरा हुआ है। अब पता नहीं है गाड़ी पहले कि नहीं चली है, अदरवाइज़ इस टाइम तो चली हुई है 92,000 किलोमीटर। ये हालत है इसके ट्रांसमिशन फिल्टर की। इसको अच्छी तरीके से साफ़ करते हैं और क्लीन करते हैं इसको माशाल्लाह। ट्रांसमिशन फिल्टर के हिसाब से तो इसको चेंज करना चाहिए, मगर है बड़ा महंगा, 10-11 हज़ार रुपये का। गाड़ी वाले कहते हैं इसी को साफ़ करें। जब आपने साफ़ करना है तो आपने कोई कसर छोड़नी नहीं है, इसको बिल्कुल नीट एंड क्लीन करना है। देख रहे हैं आप कितना इससे दिख रहा है कार्बन। ये माशाल्लाह मुकम्मल हमने साफ़ इसको कर दिया। आप देखें ज़रा साफ़ होने के बाद देख रहे बिल्कुल जो फिल्टर है ये साफ़ नज़र आ रहा है माशाल्लाह। फ़िल्टर जो है बिल्कुल साफ़ नज़र आ रहा है। फ़िल्टर माशाल्लाह ओके हो गया है। इसके बाद आपने फ़िल्टर का जो रिंग होता है, जो इसको फिटिंग के लिए सपोर्ट करता है ताकि यहाँ से लीक ना करे ऑयल और सारा फ़िल्टर होके जाए, इसका आपने ख़ास ख़्याल करना है। अब हम फ़िल्टर की फिटिंग करते हैं। जब आपने ट्रांसमिशन फ़िल्टर फिट करना है तो उसको जो आपने वॉश किया है पेट्रोल से, उस पेट्रोल को आपने बिल्कुल खुश्क कर लेना है, बिल्कुल खुश्क कर लेना है। खुश्क करने के बाद आप इसको फिट करना, ज़रा सा भी इसके अंदर पेट्रोल ना रहे। ये चीज़ें आपने बहुत देख ली हैं और इनका आपने एहतियात करना है ताकि कोई चीज़ ऐसी ना रहे जिसकी वजह से हम ट्रांसमिशन ऑयल इसके अंदर डालें और हमें मसला आए। हम लोग ठीक इसको ठंडा करते हैं, फिर सही सफाई करते हैं, एक एक चीज़ का ख्याल करते हैं ताकि ट्रांसमिशन के अंदर मसला ना आए। जब आप ट्रांसमिशन ऑयल को ओवर कर देंगे फिर गियर के अंदर जर्क भी आ सकती है, गियर के अंदर आवाज़ भी आ सकती है। इसलिए आप 80,000 तक जब हो जाए किलोमीटर गाड़ी चल जाए तो लाजमी ट्रांसमिशन ऑयल इसका चेंज करें। और जब भी आप जैपनीज़ गाड़ी लें तो ये चीज़ें आप लाजमी चेक करा लें। ट्रांसमिशन फिल्टर जो है वो लग गया है। अब हम इसका लेवल लगा रहे हैं, लेवल लगा कर टाइट कर लेंगे। टाइट करने के बाद हम नट लगा लेंगे। नट लगाने के बाद हम पूरे के पूरे सम को ऊपर जहाँ पे नट टाइट होते हैं वहाँ हम सिलिकॉन लगा लेंगे। सिलिकॉन लगा के अच्छी तरीके से हम इसको टाइट करेंगे। फ़िल्टर लग गया माशाल्लाह। अब हम लगाते हैं सम। हमने सिलिकॉन लगा दिया है और लेवल इसका जो फिट कर दिया, नट लगा दिया है। अब हम फिट कर देंगे और जो इसके काबले हैं उनको फिक्स कर लेंगे, अच्छी तरीके से टाइट कर लेंगे। ना बहुत ज़ोर से टाइट करेंगे ना उनको लूज़ रखेंगे, दरमियाने टाइट करेंगे ताकि वो सही फिक्स हो जाएँ और वहाँ से ट्रांसमिशन ऑयल लीक ना हो। इस तरीके से आपने उसको रखना है, फिट करना है। फिट करने के बाद आपने एक एक काबला इसका लगा लेना है और जितने काबले हैं उनको चेक कर लेना है आपने। कोई एक भी काबला स्लिप ना हो, उसकी चूड़ी ख़राब ना हो। अगर चूड़ी ख़राब है, स्लिप है तो आपने उसको चेंज कर लेना है, उसी को आपने लगाना नहीं है। एक काबला एक साइड पे लगा लें, एक काबला एक साइड पे लगा लें। लगाने के बाद आप उसको टाइट कर लें, बाद में बकाया जो काबले इसके हैं वो लगा लें। ये माशाल्लाह सारी फिटिंग हो गई है। अब हम डालेंगे इसके अंदर ट्रांसमिशन ऑयल फिल करेंगे। ट्रांसमिशन ऑयल हमने इसके अंदर जो फिल करना है वो करना है CVT TC। इसमें अगर 4 लीटर जब आप सम खोलेंगे और इसका ट्रांसमिशन फ़िल्टर खोलेंगे तो आपका 3.9 लीटर 4 लीटर इसके अंदर आएगा ट्रांसमिशन ऑयल। ये आपने सारा सारा डाल लेना है। उसके बाद आपने हमने इसका नीचे वाला जो नट है, ड्रेन नट, वो खोला हुआ हमारे पास है। जैसे ही इसका ऑयल पूरा हो जाएगा लेवल के हिसाब से तो वो बाहर निकलना शुरू हो जाएगा। तो फिर हम नट लगा लेंगे। उसके बाद हम थोड़ा सा ऑयल इसके अंदर फिल कर लेंगे। ये माशाल्लाह नीचे ट्रांसमिशन ऑयल आना शुरू हो गया है। अब हम जो नीचे वाला नट है इसका ड्रेन नट, इसको हम लगा लेते हैं।
और टाइट कर लेते हैं। और उसके बाद हम जो बकाया इसके अंदर है ट्रांसमिशन ऑयल हम डाल लेंगे। सारा ट्रांसमिशन ऑयल फिल करने के बाद जो है इसको हम नट को, जो फिलिंग नट होता है, उसको लगा के हम टाइट कर लेंगे। ये आप देख रहे हैं सारी माशाल्लाह ऑयल डाल गया है और सारा का सारा फिल हो गया माशाल्लाह और बेहतरीन काम हो गया। अब हम इसका जो है फिलिंग नट है ये हम लगाएंगे, लगा के इसको हम टाइट कर लेंगे और हमारा ट्रांसमिशन ऑयल डालने का जो प्रोसेस है ख़त्म हो गया। मगर एक चीज़ रह गई है, वो है CVT कैलिब्रेशन। हम करेंगे इंशाल्लाह। अब हम गाड़ी को करते हैं स्टार्ट और गाड़ी को चेक करते हैं। माशाल्लाह गाड़ी इस टाइम स्टार्ट है और गाड़ी के RPM हाई हैं और ये इसका ग्रिप ख़राब हमने चेंज किया है, क्योंकि हम लोग जब भी गाड़ी का काम करते हैं वायरिंग को लाजमी चेक करते हैं। देखिए ऑक्सीजन से लगे माशाल्लाह हर चीज़ ओके हो गई है। वायरिंग का ख़ास कर ख्याल किया करें और एक एक ग्रिप चेक किया करें आप। माशाल्लाह सारा काम मुकम्मल हो गया है। इस टाइम गाड़ी का इंजन RPM हाई है क्योंकि गाड़ी जिस टाइम है वो ठंडी है। जैसी जैसी गाड़ी का टेम्परेचर बढ़ेगा RPM लो होते जाएंगे। 700 RPM होने चाहिए। तो करते हैं कंप्यूटर स्कैनिंग और आपको दिखाते हैं इस टाइम गाड़ी की क्या सूरत हाल है। गाड़ी इस टाइम स्टार्ट है और कंप्यूटर स्कैनिंग हो रही है। और जब आपने CVT कैलिब्रेशन करनी है तो कोई कोड नहीं होना चाहिए, ना ही ABS, मतलब पूरी आप हेल्थ रिपोर्ट लेनी है, किसी चीज़ में कोई कोड होना चाहिए। ये अभी हमने कैट लेटिक साफ़ किया है तो पीछे भाप निकल रही है। अभी हम इसको देंगे रेस और देखें ना, ये माशाल्लाह कैट बिल्कुल हो गया क्लीन। देखें किस तरह भाप निकल रही है माशाल्लाह। ये धुआं नहीं है, ये भाप है, क्योंकि पानी से हमने इसको वॉश किया है केमिकल डालने के बाद। तो ये देखें माशाल्लाह इस टाइम स्कैनिंग हो रही है और गाड़ी माशाल्लाह A1 है। आपको एक चीज़ शेयर करनी है आपके साथ, क्योंकि गाड़ी का RPM नहीं है इसके लगा हुआ मीटर के अंदर। आप जाते हैं इंजन में, कोई चीज़ सब ओके है, कोई कोड नहीं है। अब हम जाएंगे जी स्पेशल फंक्शन में। अब हम करेंगे कैलिब्रेशन करेंगे ओके। मेमोरी को हमने रीसेट किया है। अभी हमने किया है मेमोरी रीसेट को हमने क्लिक किया है। 45 सेकंड का ये टाइम लेगा। अभी कह रहा है कि इंजन को स्टॉप करें और स्विच को ऑन करें। इंजन स्टॉप कर दिया, स्विच ऑन कर दिया ओके। अभी हम करेंगे 0 पॉइंट कैलिब्रेशन, फिर करेंगे ओके। अभी वो कह रहा है स्विच ऑफ करें और गाड़ी को पी करें, कुछ चीज़ पी पे रखें, गाड़ी सीधी होनी चाहिए, कोई चीज़ ऑन नहीं होनी चाहिए। स्विच को ऑफ करें, स्विच को ऑन करें, फिर करें ओके। आपने ओके कर दिया तो ये आ गया आपका 0 पॉइंट कैलिब्रेशन ओके हो गई है। अब हमने गाड़ी करनी है स्टार्ट, गाड़ी स्टार्ट हो गई है। अब हम जाएंगे CVT कैलिब्रेशन के अंदर। हम गाड़ी में हमें अब गाड़ी में बैठना पड़ेगा। करेंगे ओके, फिर करेंगे ओके। अभी वो कह रहा है 30 सेकंड के लिए गाड़ी को बंद कर दें। हमने 30 सेकंड में गाड़ी को बंद कर दिया है। गाड़ी बंद हुई है। अभी हम वेट कर रहे हैं कि 30 सेकंड मुकम्मल हो तो फिर हम इसको करें स्टार्ट। आप स्टार्ट किया, गाड़ी की स्टार्ट आप करते हैं ओके। तो ये देखिए आप जो इंजन RPM में वो बढ़ गए हैं, गाड़ी के तेज़ हो गए हैं और यहाँ पे कैलिब्रेशन हो रही है। अभी 11 सेकंड के अंदर अंदर इसको कैलिब्रेशन इसकी हो जानी चाहिए और ट्रांसमिशन ऑयल इसका पूरा होना चाहिए। इसके यहाँ नीचे लगा होता है, सब ओके है। तो यहाँ पे लिखा आ गया माशाल्लाह कि CVT ऑयल कैलिब्रेशन का हो गई कंप्लीट। माशाल्लाह सब ओके हो गया। ये लगा हुआ है इस मॉडल में इसका याराड सेंसर या बैलेंस सेंसर जिसको कहते हैं। ये माशाल्लाह अपनी जगह पे लगा हुआ है, ओके है। और CVT जो कैलिब्रेशन इसकी माशाल्लाह हो गई है। अब आपको दिखाते हैं इसके इंजन RPM और इसकी वैल्यू सेंसर की। गाड़ी का दरवाज़ा खुला हुआ था फिर भी कैलिब्रेशन होगी, क्योंकि गाड़ी बिल्कुल लेवल थी, स्टीयरिंग सीधा था, हर चीज़ इसकी ओके थी। इसीलिए इसकी एक एक चीज़ आराम से होती गई और ईजीली इसकी कैलिब्रेशन हो गई। दरवाज़ा खुला हो बंद हो कोई इशू नहीं है, गाड़ी का लेवल होना ज़रूरी है। ये देखें आप रीडिंग CVT ऑयल कंप्लीट है और कोई मिस्टेक नहीं है। इस टाइम RPM इंजन हाई है क्योंकि टेम्परेचर इसका कम है और ऑल रीडिंग जो इसकी है वो ओके है माशाल्लाह। बिल्कुल गाड़ी की A1 है। जैसे जैसे RPM इसका लो होगा और अच्छी रीडिंग आएगी माशाल्लाह। ये देखें इस टाइम इसका जो RPM है वो आ गया 700 के ऊपर, बिल्कुल माशाल्लाह मन हो गया। सारा काम करने के बाद गाड़ी वालों ने खुद ट्राई ली है, खुद ड्राइव की है। कहते हैं गाड़ी ऐसी होगी है जैसे माशाल्लाह 0 होती है। और उनके जो एक्सप्रेशन थे वो हम लोग रिकॉर्ड नहीं कर सके। माशाल्लाह काम मुकम्मल हो गया। वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें, नमाज 5 टाइम कायम करें, दूसरी पढ़ें। तो हम याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।